अस्सलाम वालेकुम, मैं अशफाक अहमद शेख हल्ला बोल में आज आपका दोबारा से स्वागत करता हूं। अब हम बात कर रहे हैं हल्ला बोल के अंदर रोड रिपेयर की। अब तक हमने कवर किया है कंपाउंड स्लॉटर हाउस के रोड को, बोस्तान के सिग्नल को, बाज़ार रोड को टिल जैन मंदिर, फिर जैन मंदिर से हमने पहलवी होटल तक कवर किया। आज हम कवर कर रहे हैं पहलवी होटल का सर्कल टिल जो हमारा दूसरा सर्कल आता है कालीदास का सर्कल, वहाँ तक का, यानी पहलवी होटल का पूरा सर्कल और वो जो बीच की लाइन है वो पूरा हिस्सा कवर कर रहे हैं। अब जो लोग बांद्रा वेस्ट 102 वार्ड में रहते हैं वो इस एरिया को बहुत अच्छे से जानते हैं। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट सर्कल आता है बिकॉज़ ये कनेक्ट करता है हिल रोड को बाज़ार रोड से, और यही रास्ता जाता है जेफ कैटरीज की तरफ, और यही रास्ता जाता है टुवर्ड्स रिक्लेमेशन। इस अकेले रास्ते के चौक पे तकरीबन 8 से 10 चैम्बर आते हैं जिनका रेगुलरली काम होता रहता है, मतलब उनको खोला जाता है, साफ़ किया जाता है ऑल, जिसकी वजह से वो जो रोड के ऊपर पैच है वो उखड़ जाता है। मतलब वो जो रोड एकदम पूरा डामर का रोड बनाया गया है, वो डामर का रोड आधे से ज़्यादा उखड़ गया, और बिकॉज़ वो बाज़ार रोड के बीच में आता है तो कई सारे छोटे छोटे वेंडर्स जो है रास्ते पे बैठे हुए रहते हैं, बहुत पुराने वेंडर्स हैं वो, उनकी वजह से ट्रैफिक का जो वन वे रूट है वो जाम हो जाता है। बिकॉज़ गाड़ी खड्डे में भी जाती है, वेंडर्स को संभाल के निकलना पड़ता है, उल्टी साइड से भी गाड़ियाँ आती है अक्सर, सो वो बहुत जाम हो जाता है सिग्नल। सो अगेन इस सिग्नल को भी, इस चौक को भी हमको ध्यान देना पड़ेगा कि ये चौक भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप इसके फ़ोटोज़ नीचे देख सकते हो। और इसी चौक के पास हमको अब हम दूसरा एरिया भी कवर करेंगे यहीं से लग के। यहाँ पे 3 रोड आते हैं, एक हिल रोड की तरफ जाता है, एक जो जाता है बैक वापस से हमारा पीछे साइड आता है टुवर्ड्स भोरी मोहल्ला साइड, और जो आगे का कालीदास का सिग्नल है हम लोग वो सब सिग्नल आगे साइड में भी कवर करेंगे। सो आई रिक्वेस्ट BMC के इन एरियाज़ के अंदर ये जो पैचेस हैं इसको सही तरीके से कवर किया जाए, और जो रोड टूटा हुआ है, मतलब जो रोड बनाया गया था और जो रोड का कई सारी जगहों पे पैचेस बना के तोड़ दिया गया मल्टीपल टाइम ब्रेक करने की वजह से, उसको सही तरीके से लाइनिंग करें। सो आई रिक्वेस्ट आर MLA साहब मिस्टर आशीष शेलार साहब के सर, आप बहुत बिज़ी हो, मैंने कई बार अपॉइंटमेंट लेने की कोशिश की बट आपसे अपॉइंटमेंट नहीं मिल पा रहा है, आपकी टीम उससे कोऑर्डिनेट कर रही है। सो प्लीज़ अपॉइंटमेंट दीजिए ताकि मैं आप तक के सारे लेटर्स पहुंचा सकूं। हल्ला बोल में आज इतना ही, आगे इंशाल्लाह हम दोबारा वापस मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।